जी एक एफ क्रूज़र, इसका बड़ा मसला था। इसके चलते चलते जब ब्रेक लगाते थे राइट साइड पे स्टीयरिंग कट करते थे, एबीएस की लाइट आ जाती थी। इसका सब कुछ चेक कर लिया, सेंसर चेक किया, वायरिंग चेक की, सब कुछ चेक कर लिया। होप टेढ़ा था इसका, वो भी सही करवा लिया। एक्सल भी टेढ़ा था हल्का सा, वो भी सीधा करा लिया। गाड़ी एक्सीडेंट थी। इसका फॉल्ट निकला है जाके यहाँ से, वो जो उस जगह पे टेप लगाई है ना, वो इस पतरी के साथ टच हो रही थी और इसकी तारें शार्ट हो रही थी। अभी ये इंशाल्लाह सही होगी।